Today we are going to learn about lesson 2. Next lesson, name of the lesson is The Little Red Kite. This lesson is all about the experience of a little kite who first felt afraid for flying in the sky, and how finally it overcame its fear and enjoyed flying in the sky. So now let us start explaining the lesson. We can learn something only if we try. Read how the little red kite learned to fly. हम कुछ भी सीख सकते हैं यदि हम वाकई कोशिश करें. रीड हाउ द लिटिल रेड काइट लर्न टू फ्लाई. चलो इस कहानी के जरिए देखते हैं कि छोटा सा लाल रंग के पतंग किस तरीके से उड़ना सीखा. Harry looked up at the sky. It was a lovely day. The tall trees were swaying slowly in the breeze. The clouds were high in the blue sky. इस फर्स्ट पैराग्राफ में बेसिकली उस दिन के विवरण दिया गया है जिस दिन हैरी ने पतंग उड़ाने के लिए सोचा. हैरी लुक्ड अप द स्काई. हैरी आसमान की तरफ देखा. इट वॉज अ लवली डे. ये एक बहुत ही शानदार दिन था. द टॉल ट्रीज वे स्वैंग स्लोली इन द ब्रीज. स्वैंग मीन्स मूविंग, हिलना. लंबे लंबे पेड़ हल्का मृदु हवाओं में हिल रहे थे. द क्लाउड्स वेर हाई इन द ब्लू स्काई. आसमान में काफ़ी ऊंचाई पे बादल थे. इट लुक्ड एज दो someone had taken bits of cotton wool and stuck them in the sky. उन बादलों को देख के ऐसे लग रहा था कि किसी ने रुई के छोटे छोटे टुकड़ों को आसमान में चिपका दिए हैं. इट वॉज अ परफेक्ट डे फॉर फ्लाइंग काइट्स. ये पतंग उड़ाने के लिए एकदम शानदार दिन था. बट हैरीज लिटिल रेड काइट डिडंट सीम टू थिंक सो. पर हैरी का छोटा सा लाल रंग के पतंग को ऐसा नहीं लगता था. When Minnie threw the kite up, it skipped a little and then dragged on the grass. It didn't rise up at all. जब मिनी ने इस काइट को पकड़ के ऊपर ऊपर थोड़ा सा उठा दिए उड़ाने के लिए. इट स्किप्ड अ लिटिल. ये थोड़ा सा ऊपर चढ़ा. उसके बाद क्या हुआ, ये ज़मीन में या घास में गिर गया. इट डिडंट राइज अप एट ऑल. ये बिल्कुल नहीं उड़ पाया. हैरीज ब्रदर रवि हैड अ बिग ग्रीन एंड येलो काइट. हैरी का हैरी के भाई रवि, उनके पास एक बड़ा ग्रीन और येलो कलर के काइट थे. हिज फ्रेंड थ्रू इट अप एंड एट वंस इट फ्लू इनटू द स्काई. उनके दोस्त उस काइट को पकड़ के जैसे ही ऊपर उठाया, काइट ने आसमान की तरफ अपना उड़ान भरा. कम ऑन कम ऑन लिटिल रेड काइट सेड हरी. लिटिल रेड काइट, जल्दी जल्दी उड़ो. फ्लाई फ्लाई डू फ्लाई इनटू द स्काई. यू विल हैव फन. हरी ने अपने छोटा सा लिटिल काइट को इनकरेज करते हुए बोला, उड़ो उड़ो, आसमान के तरफ उड़ते चलो. यू विल हैव फन. तुम्हें मज़ा आएगा. But the little kite just trembled a little and lay down quietly on the ground. दूसरा प्रयास में भी इस छोटा सा लिटिल काइट ने हल्का सा हिला. ट्रेम्बल्ड अ बिट. हियर ट्रेम्बल्ड अ बिट मीन्स हिलना. ओके, हल्का सा हिला और फिर से ज़मीन पर लेट गया, ज़मीन पर गिर गया. ओ आई कांट डू इट थॉट द लिटिल काइट. उन छोटी पतंग ने, लाल रंग के उन छोटी पतंग ने क्या सोचा कि ये मैं नहीं कर सकता हूँ. आई एम सो अफ्रेड. मैं बहुत डरा हुआ हूँ, या फिर मुझे काफ़ी डर लग रहा है. आई माइट फॉल ऑन द शार्प ब्रांच और अ क्रूएल थॉर्न. आई कुड गेट हर्ट.
उस पतंग ने क्यों उड़ नहीं पा रहे थे, क्योंकि वो डरे हुए थे। उसको क्या लगने लगा, आई माइट फॉल ऑन अ शार्प ब्रांच और अ क्रूएल थॉर्न। वहाँ आसपास जो पेड़ था उसके टहनियों में या फिर कांटेदार झाड़ी भी थे, उनके झाड़ी में वो गिर सकता था, अपने आप को चोट लग सकता था, इसके चलते वो डरे हुए थे। कम ऑन लिटिल काइट, डोंट बी अफ्रेड, सेड हरी। हरी ने फिर से उस लिटिल काइट को इनकरेज करते हुए कहने लगा, लिटिल काइट जल्दी, घबराओ मत। मिनी सेड, मे बी द लिटिल काइट इज अफ्रेड ऑफ दिस bushes एंड ट्रीज। अब सोचा कि शायद लिटिल काइट को इस झाड़ी और पेड़ों से डर लग रहा है। लेट्स गो टू द मिडिल ऑफ द पार्क, चलो पार्क के बीच में जाया जाए। So the two children took the little kite to middle of the park, which was an open and grassy space. और इसलिए उन दोनों बच्चे उस छोटे से पतंग को लेके कहाँ गए, पार्क के बीचों बीच, जहाँ घास वाला मैदान था, कोई पेड़ पौधा नहीं था। There were no bushes or trees around, आसपास कोई भी पेड़ ना तो कोई भी झाड़ी थे। Now you must try hard when I throw you up, मिनी told the kite. मिनी अपने काइट को इनकरेज करते हुए कही कि इस बार मैं जब तुम्हें ऊपर चढ़ाने की कोशिश करूँगा तो तुम्हें खुद को मेहनत करना पड़ेगा। मिनी ran fast with the little kite and Harry held the string firmly. मिनी ने अब उस पतंग को लेकर आगे तरफ दौड़ गई और हैरी धागा कस के पकड़े हुए थे अच्छे से। Then Minnie jumped up and threw the kites as high as she could. और उसके बाद मिनी एक लंबी सी ऊपर कूद गई जितना वो कर सकती थी, और जितना ऊपर उस पतंग को फेंक सकती थी उतना ऊपर पतंग को उड़ाने की कोशिश की। The kite felt a little stir its tail. A little stirs. Little stirs means movement, a little movement. Okay. अब पतंग जैसे ही हवा में मिनी फेंक दी, पतंग अपने पूंछ तरफ हवा का एक हलचल महसूस किए। It tried really hard. इस बार वो सचमुच में काफ़ी ज़्यादा प्रयास किए। It gave a big push when it felt a breeze. और फिर जब हवा का झोंका उनको महसूस हुआ, वो तुरंत ऊपर की तरफ आगे बढ़े। The breeze soon pushed it up. और हवा के उस झोंके ने इसको एकदम ऊपर ले गए। The red kite felt very excited. अब उस लाल पतंग काफ़ी ज़्यादा रोमांचित थे। Oh, I'm flying, sang the little kite as it pulled at the string. अब धागे को खींचते हुए लिटिल काइट ने एक्साइटमेंट से खुश होकर बोलने लगे, हुए मैं उड़ने लगा। It could see the park below grow smaller and smaller. अब वो ऊपर से नीचे, ऊपर तरफ चढ़ते चढ़ते नीचे उस पार्क को धीरे धीरे छोटा होते देखा। After a while, Minnie and Harry were little dots at the end of the string. और आखिर में वो इतना ऊपर उठ गई, मिनी और हैरी को केवल कुछ डॉट्स के दो बिंदु या दो बिंदी के तरह दिखाई दे रहे थे। Now the little kite was flying near the other kites. अब वो लिटिल काइट बाकी पतंगों के पास जाके उड़ रहे थे। Welcome little one, said a kind blue kite. एक ब्लू काइट ने उनको वेलकम करते हुए कहा कि वेलकम लिटिल वन। The little kite waved its tail as it sailed away. और वो लिटिल काइट यानी ये रेड लिटिल काइट ने sailed away यानी हवा में तैरते हुए अपने पूंछ को हिला रहे थे।
इट लव्ड द ब्लू स्काई, इसको नीला आसमान पसंद आने लगा। इट लव्ड सेलिंग इन द ब्रीज, हवा में तैरना इसे पसंद आने लगा। इट लव्ड लुकिंग एट द क्लाउड्स दैट वेर स्टिल फार अबव, और उनके ऊपर, काफ़ी ऊपर अभी भी जो बादल दिखाई दे रहा था उसके तरफ देखने में भी इसको काफ़ी अच्छा लगने लगा। Hey, you made it after all, said Ravi's green and yellow kite as it came close. रवि का ग्रीन और येलो काइट उसके नज़दीक आते हुए कहा, हे तुम आखिर में कर दिखाए। लुक आउट फॉर दैट ह्यूज पर्पल मॉन्स्टर, इट कुड हर्ट यू। ये पर्पल मॉन्स्टर की तरफ देखो, ये बहुत बड़े पर्पल कलर के पतंग की तरफ देखो, ये तुम्हें चोट पहुंचा सकते हैं। However, the little red kite just oozed up and down as it flew away. परंतु उस छोटे से लिटिल रेड काइट ने अब ऊपर नीचे मज़े से उड़ रहे थे। It was not afraid anymore. अब उसे कोई भी डर नहीं लगने लगा, कोई भी डर नहीं था। It was enjoying very much. ये अब काफ़ी मज़े करने लगे। तो ये रहा आपका आज का स्टोरी। मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों को साथ साथ में आप लोगों को समझाया। एक बार फिर से इस पूरे वीडियो को देखिएगा और फिर कम से कम 2 बार इस स्टोरी को आप लोग पढ़िएगा। ओके बेटा।